मेरा नाम इंदिरा बहादुर कार्की है। मेरा घुटने में 3 साल पहले चोट आई थी, तो इस दौरान अभी मैं चलने फिरने में दिक्कत आ रहा था, तो मैं कालरा हॉस्पिटल मोती नगर में डॉक्टर सनी चोपड़ा सर से दिखवाया, तो एमआरआई करवाया। एमआरआई के बाद जो है एसीएल टीयर आया, फुल टीयर। उनके बाद साहब ने बताया कि जो है इसको रीप्लांट करना है ऑर्थोस्कोपी से। तो मेरा जो फरवरी महीने में अभी रीप्लांट हो गया है, तो अभी लगभग 3 महीने हो गया। अभी मैं ठीक हूँ, चल पा रहा हूँ, अभी स्वस्थ पहले के जैसे